अच्छा अच्छा क्या हुआ? उड़ा क्या आपके ऊपर? सॉरी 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 सॉरी, माय बैड सॉरी। नहीं कवर किया था बट वो आई थिंक थोड़ा सर्दी नहीं इधर ही किया ऐसे, वो ज़्यादा सर्दी हुआ इसके लिए उड़ा आपके ऊपर। हाँ हाँ बोल बोल। व्हिडिओ शूट करतोय मी, शिंकलो नाही तेव्हा मी असं केलं। जस्ट मी लापा मारणार होतो। अरे मारणार होतो काय बोलतोस? अच्छा हाँ रे, मैंने कब का भेज दिया वो मेल यार, वो रिप्लाई नहीं कर रहा है। कितना टाइम लेता है मेरे को पता नहीं। हाँ हाँ ठीक है तू बता मेरे को। आप पीछे तो हमारे तक आ गए। क्या हुआ? पीछे यहाँ तक आ गए। अरे सॉरी दादा, मैं ऐसे चल रहा था तो बहुत गंदा सर्दी हो। आप पे उड़ा क्या? हाँ उड़ा, तभी तो सॉरी दादा। तो सबको आती है, मुझे ही बहुत आ रही है। हाँ ना, अभी वो वेदर ही ऐसा हो गया है। तो मतलब इधर आया थोड़ा सा। सॉरी पीछे आए। हाँ सॉरी अच्छा अच्छा Did I like show him the spray and do it? Sorry हाँ, उड़ा गया आप पे। हाँ मी स्नीज प्रँक करत होतो, तुमच्यावर पाणी उडवणार होतो पण तिकडून पाणी माझ्यावरच उडालं।